ये बर्ड ऑफिस का काम नहीं करता, लेकिन इसके किक्स इतने डेंजरस होते हैं कि सांप भी ऑन द स्पॉट मर जाता है। वेल, ये है सेक्रेटरी बर्ड, अफ्रीका का एक बड़ा शिकारी जो जमीन पर चलकर हंटिंग करता है। ये अपने 2 मीटर लंबे पैर से कोबरा जैसे जहरीले सांपों को एक किक में मार सकता है। इसके किक्स की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर तक होती है, मतलब एक इंस्टेंट हेडशॉट। और हाँ, इसका नाम सेक्रेटरी बर्ड इस वजह से पड़ा क्योंकि इसका हेयर स्टाइल पेन रखे ऑफिस क्लर्क के जैसा दिखता था। तो अगली बार अगर स्नैक के बारे में सोचो तो याद रखना, कुछ बर्ड्स उन्हें अपना लंच भी बना लेती हैं।